हेलो यूट्यूब फैमिली, गुड मॉर्निंग। आप लोग कैसन बानी? ठीक बानी कि नहीं के? ठीक बानी गणेश जी बताई दी। हमारे बेटा को वोट कितना सुंदर लगता है। ऐसे करो करो गणेश जी। अंधेरा हो जा रहा है। ये चद्दर उड़ रहा है ना, तो अंधेरा हो जा रहा है ना। आप लोग कैसन बानी? ठीक बानी? हम ठीक बानी, बस कमर में दर्द आई गई लोग। ये भगवानो नहीं रुकता ना कि लुधियाना में बरसता है बाना। और केहू के का कहीं, हमारा आदमी दो तीन तीन मेहरुआ राखी चिंता ना ले, टेंशन ना ले। हमारे का शब्द हमें पे डारब यह कह के गवारा ना, सबकी मेहरुआ राखत चलत है। और जवन मारत जात है ना, वो सुन ले, देखती है तो भी वीडियो मेरी। अगर तू मारत जात है ना तो अपना नंबर डार, ठीक? हम हो तो तोरे आदमी से पूछे कि मारा जाती कि नहीं मारा जाती, ठीक? ज़्यादा कह दो ना, ये एडवांस ना उड़े। जहाँ तहाँ जहाँ ड्यूटी करे वहाँ लड़ाई, जहाँ करे वहाँ लड़ाई, सारा सब जगह लड़ाई कह कह के अपना नाम रोशन कर रहा है। साला चूतिया बड़ा है नाम रोशन करने वाला। चंडीगढ़ तुम्हारी वजह से, चंडीगढ़ से मैं आ गई हूँ, चंडीगढ़ से तुम्हारी वजह से आई गई रहे। चंडीगढ़ से हमारे वजह, कर्म अपने करे फल हमका दे। तुम्हारे वजह से आए ये कर्म चंडीगढ़ अपनाए रहो। वो ड्यूटी जहाँ लगा ओका निकलवा के चक्कर में खुद अपने निकल गए। ऐसे तुम वो निकल जाइयो, टेंशन ना ले। जो दूसरे लिए गड्ढा खोदत है ना, वो खुद वही गड्ढा में गिरत है। एक दिन याद रखियो ये चीज़, ठीक? हमारा आदमी मेहरुआ रखा था ना। अरे मेहरुआ वैसी हो ना तो राखे काहे किसी की मेहरुआ। साला कहीं गली में कह के गया, बड़ा नाम रोशन करा अपने आप को। वह दुकान में कहा, वह नाना रोशन किया बेटा। हाँ भैया कह दिया नहीं। गंदा है ना, गंदा है ना गंदा। हाँ हमारे बेटा सब जलते हैं बेटा, ये सब जलते हैं तुमसे, इसीलिए तो। हाँ ये सब जलते हैं देख देख के तुमका। ये तुम्हारा लौंडा है। हमारा लौंडा है तो जलते हैं। लौंडिया ना है, लौंडिया ना है। ये कौर उठाइयो हो सका का जानी लौंडिया हुई। हाँ कही रही है यू काई लो लौंडिया हो जाए, मगर हमका ना जरूरत है। लौंडिया हो जाए काजनी, लौंडवे हो जाता और जर जा। काजनी देख लौंडवे हो जाए तो सोचे हाँ ये के लौंडिया होइबे ना करी, लौंडवे होइलो। हां साढ़े या का लौंडिया लई ली है। हम अपने मायके से लौंडिया ले आएंगे, ठीक है? रख लेंगे अपने मायके यहाँ से लौंडिया, टेंशन ना ले। जो छोट वाले साड़ू है हमारा वही रख ले हमारे गल लौंडिया भाई तो। हाँ हमें साड़ू मांग रहे लौंडिया का दे दिया रे लौंडिया को। साड़ू मांगत बस माई ससुरारी पे जितना लोबान माई बाप पैदा करे ओकरे पे नहीं लोबान है। बस ससुरारी जिंदाबाद रहे ना। हमसे इतनी बार कहा रहा हमारे ससुराल वाले इतना करे हैं, हमारी मम्मी मानती नहीं है। हम अपने ससुरारी के करेंगे ना। आज माई बाप वाला भया है, वही माई बाप को पीठ पीछे गाली देता गया है। सब गली में देख के थूक दिए इसको। बड़ा आया था इज्जतदार, साला चुतिया। तुम सबको कभी पूछने वाली नहीं हूँ मैं, कभी भी नहीं। एक कुत्ता को रोटी दे सकती हूँ पर तुम सबको रोटी कभी नहीं। पानी का इंसान कहता है ना जहर, वो भी नहीं देना चाहिए। जैसा इंसान ये मेरे साथ करा है, भगवान करे जैसे मेरा करा ऐसे इसके लौंडियन पे हो। मैं तो यही कहूँगी, मेरे साथ जैसा करा इसके लौंडियन पे कोई गाली कहे ना। दिन रात रेतूंगा, मैं कभी नहीं भूलूंगी ये चीज़। तू गाँव चल, मैं रेतवाऊंगी तुझे, मैं ये चीज़ याद रखना। चल गाँव, जिस दिन ये आ गया ये पीछे पीछे चलवा। हाँ ये गाँव चलें बस। ये पुलिस वाले को मैं बुलाऊंगी तुरंत इनके सामने, पीछे याद रखे, मैं छोड़ूंगी नहीं। पुलिस वाले से कहूँगी ये मुझे रेतेगा, रेतवाओ इससे,
रेतने का मतलब समझता है तू? रेतने का मतलब